कल इस बाइक की डिलीवरी में सम्मिलित होने के बाद और नाश्ता करने के बाद आज मैं निकल पड़ता हूँ नया स्पेशल एडिशन देखने। तो ये है 164V 1,58,000 वाइट खूबसूरत कलर। फिर मुझे लगा कि ना एग्जॉस्ट साउंड को भी सुन के समझते हैं, और इसका जो एग्जॉस्ट है ना वो कुछ ऐसा सुनाई देता है। और ऐसे ही कुछ देर और खूबसूरत शाम बिताते हुए भैया के लिए भिलाई तक जाने के लिए कुछ इस प्रकार की सवारी की व्यवस्था करके दिन का अंत हुआ।